आने जा रही हूँ हरे चने का चटपटा नाश्ता। इसके लिए सबसे पहले तेल गरम किया, जीरा, लहसुन, कड़ी पत्ता, प्याज। मैंने हरा चना को छीलकर अच्छे से वॉश कर लिया है। प्याज हो जाने के बाद इसमें चना डालेंगे, फिर नमक, हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर, लाल मिर्च, कश्मीरी लाल मिर्च। इसे ढककर पकाएंगे। अब चेक करेंगे हमारा चना पका है या नहीं। अभी हमारा चना थोड़ा कच्चा है, इसे एक बार फिर से ढककर पकाएंगे। चेक करेंगे चना अब लगभग हमारा तैयार हो गया। अब इसे सर्व करेंगे। प्लेट में चना डालेंगे, ऊपर से कटे हुए प्याज, टमाटर और थोड़ी सी इमली की चटनी। इसे छाछ के साथ सर्व करेंगे। मेरी वीडियो पसंद आई तो इसे लाइक